यहाँ पे काटते आजा हमारे पैरों में लटक गया इधर जब बाबू इसको लाना दे, इसको थोड़ा लाना आजा लाना आजा गुल्लू मेरे गोद में आके बैठ गया। ये खेल रहा है ना मेरे से। दिखाना इसको। देखो मेरे सब खेल रहा है। चढ़ा दे आजा काट रहा है रे बुद्धू, क्यों काट रहा है मुझे? वो प्ले बाइट कर रहा है। इधर जाए भाग गया। मेरे को बहुत प्ले बाइट किया उसने, भागने के चक्कर में। इधर आके खेलना चाहते हैं, इधर आके खेल रहे हैं सब। चलो हो गया देख। Yeah.